Hi friends, welcome to Suryopriya Vlogs YouTube channel. फ्रेंड्स आज व्लग्स विषय में आपण मानक किसी कहबिनी आगुआ आपण मैंने डेरी नक आज व्लग्स देखो आपण मानक निहाती ना निहाती किसी ना कि गोटे मेसेज वीडियो मध्यम आ पॉजिटिव वीडियो टाइम देकी देखो वीडियोटी को तापर मतामत जनइबे मते। आज आम बिजू पट्टनायक पार्क रे बुलुचु मॉर्निंग रे। तो देखो ये हूँ बिजू पट्टनायक पार्क दृश्य। खाली पार्क आसिकी बुलिले हेनी ता सहित फिटनेस आमर अच्छी निजर वेट भी जानापी ये अच्छी वेट भी जापर। ये देखो मैडम आमर शूटिंग रे व्यस्त अच्छा ब्लॉग्स पाई। वीडियो चलती मैडम कर सीक्रेट वीडियो ब्लॉग्स रे पड़े देखिए। तो डेरी न करी देखा चलतु। ये हूँ पूरा सबुज सुंदर पृथ्वीर गोटे दृश्य देखुं आप पूरा ग्रीन ग्रीन। हम जदि डेली गछ लगेगा हमको कौन अभाव रही। देखो ये आप निजे आसले भी निजर वेट भी चेक करें केते सुविधा अच्छे पार्क रे। बहुत भल लगे आपण मानक। देखो या पर मुहूर्त आमको तो जीवाक इच्छा हो नाला। ये जो भाया मुहूर्त थिला आज मोमेंट आमको जीवाक इच्छा हो नाला। बहुत समय ये दृश्य देखल आम निज व्यस्त जीवन मध्य किसी समय ये आम बीतईलु। बहुत खुशी भी लगिला। देखो आप नजर आसला आमर प्ले ग्राउंड उपरे जो छुआ मैंने आमर खेलुं बहुत खुशी खेलुं नजर आसला आमको। हाँ बेसी आमको खुशी लगे। देखो ये पार्क रो स्टाफ माने भी बहुत माने परिश्रमी और बहुत मेहनत कर लोक मानकर खुशी आम मानकर खुशी से बहुत कष्ट भी कर
सुंदर भाव में जत्न नौ सब गछ मानकर जत्न नौ से आपण मैंने देखिपे वीडियो माध्यम आपण मानक बहुत खुशी लगे देखिले वीडियोटी को। ये प्राकृतिक सौंदर्य आपण मानक बहुत खुशी दब। आपण मैंने निज निजर समय काढ़ी आसतु केवे ना केवे कौटी भी आप देखूँ कहीं आम तो गाँव में रोते गाँव सौंदर्य तो आम ये सहर में पाइबानी हेल्ले देखा जो भी गछ लगी आम से किसी समय बिताई पार कहीं गवर्नमेंट भी एमती आउ परमिशन ना गछ कौटी एमती रोड साइड जिते गछ थिला सब गछ भी काटी दि जाऊँ जहाँफल आमर तापमात्रा भी बढ़ी बढ़ी चलती आपण मैंने देखुवे। तो ये वीडियोटा देखते आपको निहाती बहुत भल लगे पॉजिटिव वाइब्स मिल आपन को। देखो चढ़ई मैंने केते सुंदर भाव में खेलुंट ये वीडियो रे आपण मैंने देखिपे बहुत सुंदर मनोरम दृश्य यहाँ आपण मैंने देखुवे। देखो ये वीडियो टी आज पाग बहुत भल थिला बेले बेले वर्षा भी होता ता सहित खरा भी मारता तो से समय बुलवार गोटे चार्म अलग प्रकार थिला। आम बहुत समय भी बिताई पार्क रे आ बेसी खुशी लगी जिते बड़े विदेशी पर्यटक माने आम ओडिशार पर्यटन स्थली हो आम राज्यर कौन सी जिनिस को आपणे नहीं था एमती देखा गले छुआ मानक पाठ पढ़ारे जमती प्रेसर आम दौचे पाठ पढ़ा को जी प्रेसर दौचे ता सहित पिला मानकर जो चाइल्डहुड लाइफ जोटा पिला मानक छुआ बेलर जीवन से समयटा को सेतिकी गुरुत्व देवा आवश्यक हेले पिला माने आगु को बढ़ी पारे सब विषय जानी पारे। देखुए आप विदेशी पर्यटक जड़े जाऊँचे देखुए केते खुशीर मुहूर्त आ पार्क रे मध्य बहुत सारा आपणकर अच्छी फिटनेस में आपणकर जिम अच्छी जोटा कि फ्री रे आपण जिम व्यवहार करेंगे आपड़ सब फिटनेस रे फिट रे एंड आपण फिटनेस प्रति आप सब ध्यान देवे। या सहित आपंकर वेट मापिया कि वेट मेसीन भी अच्छे आप निजे निजर वेट भी जानीपर केते वेट अच्छे आपंकर बहुत प्रकार ये औषधीय गछ अच्छी ए पार्क रे आपड़ चाहिए आसिक विजिट करेंगे। ये नुह आपण पाखापाखि भी जो भी पार्क अच्छे आप निजे भी जाकि बसी पार। देखो वर्षा केते जोर हो बहुत जोर वर्षा बेलर दृश्य केते जोरे वर्षा हो आम मैंने रेस्ट नहीं सुंदर दृश्य मैंने देखो एमती वर्षा दरकार थिला आमर ए समय रे। आपण माने तो आज व्लॉग्स देखिले आपण मतामत मते कमेंट माध्यम जनइबे तो आपण मानक केमती लागिला आज वीडियो निहाती शेयर करेंगे आउ लाइक करेंगे सब्सक्राइब करने को भूलिए। रही नमस्कार।